कई लोगों को खर्राटे की समस्या होती है, तो खर्राटे की समस्या के लिए आपको क्या करना है, एक मुद्रा का अभ्यास करना है जिसको हम लोग कहते हैं लिंग मुद्रा। तो लिंग मुद्रा के लिए क्या करना है, दोनों फिंगर्स को इस तरीके से मिला लीजिए और मिलाकर बाएं हाथ का जो अंगूठा है केवल उसको खड़ा करके रखना है। तो कुछ इस तरीके से आप करके रख सकते हैं। 25 से 30 मिनट इसका आप अभ्यास करिए लिंग मुद्रा का सोने से पहले। तो आपको जो खर्राटे की समस्या हो रही है ये, इससे आपको निजात मिल जाएगा कुछ इस तरीके से।